कोविड के नए वेरिएंट JN1 को लेकर शुक्रवार को शासन ने सभी सरकारी निजी अस्पतालों के साथ ही CMO को नई गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके तहत इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षणों, खांसी, बुखार व श्वास संबंधी बीमारियों की शिकायत लेकर आने वाले मरीजों की कोविड जांच कराई जाएगी। पॉजिटिव पाए जाने पर जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए नमूना KGMU भेजा जाएगा। नई गाइडलाइन के तहत खांसी, जुकाम, बुखार व श्वास संबंधी रोगियों पर विशेष तौर पर नजर रखी जाएगी। इन मरीजों की जब तक कोविड रिपोर्ट नहीं आती है तब तक आइसोलेशन में रखकर इलाज किया जाएगा। न्यूज़ इंडिया 24 से दिलप्रीत कौर, ब्यूरो रिपोर्ट।